साथियों, मैं एनडीए के प्रत्याशी के रूप में हाजीपुर के तमाम मतदाताओं से आग्रह करता हूं कि हाजीपुर के समावेशी विकास के लिए जरूरी है मतदान करना। मतदान लोकतंत्र की मजबूत कड़ी है। जितना ज्यादा से ज्यादा मतदान होगा, हाजीपुर उतना ही सशक्त होगा। अपने नजदीकी मतदान केंद्र पर जाएं, आप अभी जाएं और अपने साथ अपने साथी, अपने परिवारजनों को लेकर जाएं। मतदान के लिए जागरूक करें। आपका एक सही फैसला देश को मजबूत बनाएगा, देश को विकसित बनाएगा।